शेर और बंदर की कहानी सब्सक्राइब कारो प्लीज चानल को एक समय की बात है एक घने जंगल में पिंकु नाम का एक चतुर और शरार्ती बंदर रहता था उसी जंगल में शेरू नाम का एक शक्तिशाली राजसी शेर रहता था वे दोनों परोसी थे लेकिन उनका व्यक्तित्व बहुत अलग था पिंकु नाम का बंदर हमेशा उर्जा से भरा रहता था और उसे जंगल में अन्य जानवरों के साथ मजाग करना पसंद था वह अपनी चाला की के लिए जाना जाता था और अकसर चाला की दिखाने के चक्कर में खुद को परेशानी में डाल लेता था दूसरी ओर शेरू बुद्धिमान और दयालू था जंगल के सभी जानवर उसका सम्मान करते थे वह अपनी बहादुरी और मेत्रित्व के लिए जाना जाता था एक दिन पिंकु ने शेरू के सांथ एक मजाक करने का फैसला किया उसमें सोचा कि शक्तिशाली शेर को चुनाती देना और अन्य जानवरों के सामने अपनी चतुराई साबित करने में बड़ा मजा आएगा वह एक उंचे पेर की चोटी पर चद गया और चिलाया है शेरू मैं तुम्हें ताकत और चपलता की प्रतियोगिता के लिए चुनाती देता हूँ देखते हैं जंगल के दूसरी और नदी तक कौन पहले पहुँच सकता है शेरू बुद्धिमान होने के नाते जानता था कि पिंकु बंदर कुछ करने वाला है लेकिन उसमें बंदर के साथ खेल खेलने का फैसला किया उसमें जवाब दिया बहुत अच्छा पिंकु मैं तुम्हारी चुनाती स्वीकार करता हूँ जंगल के अन्य जानवर प्रतियोगिता देखने के लिए इकठा हो गए शेरू और पिंकु प्रतियोगिता के लिए तैयार होकर साथ साथ खड़े हो गए जैसे ही दौर शुरू हुई पिंकु अपने लाब के लिए अपनी चकलता का उप्योग करते हुए एक शाखा से दूसरी शाखा पर जूलते हुए आगे बढ़ता गया वह तेज और फुर्तिला था और उसे विश्वास था कि वह ही जीतेगा दूसरी और शेरू जंगल में शांती और स्थिरता से चलता रहा वह जानता था कि पिंकू के साथ दौड़ना उचित नहीं होगा क्योंकि उसे ताकत के लिए बनाया गया था बंदर की तरह गती के लिए नहीं जैसे ही पिंकू आधे रास्ते पर पहुँचा वह ये देखने के लिए पीछे मुडा की शेरू कहा है उसे आश्चर्य हुआ की उसे शेर कहीं भी दिखाए नहीं दिया पिंकू बंदर यह सोचकर खुद पर हसा की उसमें शेर को मात दे दी है हाला की पिंकू बंदर को यह नहीं पता था की शेर में एक अलग रास्ता अपना लिया है वह नदी के लंबे लेकिन अधिक सीधे रास्ते का अनुसरन करते हुए और चला गया था जैसे ही पिंकू बंदर नदी के पास पहुँचा वह यह देखकर चौप गया की शेर तो पहले से ही वहां पहुँच चुका था और शांती से नदी के किनारे से पानी पी रहा था यह देखकर पिंकू बंदर को शर्मिंदगी महसूस हुई और उसे एहसास हुआ कि उसने शेरू की बुद्धि मत्ता और रन्नीती को कम आका था शेरू ने पिंकू बंदर को देखकर मुस्कुराते हुए कहा पिंकू तुम तेज और फुर्ती ले हो लेकिन याद रखो कि बुद्धि और बुद्धि मत्ता कभी कभी अधिक शक्तिशाली हो सकती है पिंकू को शेरू की बाते सुनकर थोड़ा अच्छा लगा और उसने स्वीकार किया कि शेर को चुनौती देना उसकी मूर खता थी उस दिन के बाद से पिंकू ने दूसरों के साथ चल करना बंद कर दिया और ग्यान और नेत्रित्व के मूल्य की सराहना करना सीख लिया पिंकू बंदर और शेरू शेर ने एक साथ समय बिताया और पिंकू ने शेरू के मार्ग दर्शन से कई मूल्यवान सबक सीखे दोनोंने साथ मिलकर जंगल में शांती और सद्भाव सुनिश्चित किया सभी जानवरों को सम्मान, दया और समझ का महत्व सिखाया इस प्रकार चतुर बंदर और बुद्धिमान शेर जंगल में मित्रता और सहयोग की विरासत छोड़कर हमेशा के लिए खुशी से रहने लगे शिक्षा बंदर और शेर की कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी दूसरे को नीचा दिखलाने के लिए मजाक नहीं करना चाहिए अन्यथा हमारा ही मजाक बनकर रह जाता है